अर्ली आवर्स सुबह अभी देख रहे हैं ना मोहम्मद वसीम, इनका एज 31 ईयर्स है। इनका क्लोज रिलेटिव्स है एक बच्ची 10 साल के उम्र, उनको एक रेप करने का वो 354 कंटेंट से वो बच्ची के वो थोड़ा मिसबिहेव करे। नाइट आई विटनेस भी है। वो बच्ची कुछ पुकारने को कोशिश करे तो उनका मुंह भी बंद करके थोड़ा मिसबिहेव करने को ट्राई करे। इमीडिएट वो बच्ची का रिलेटिव्स भी आ गए। बाद में हमारा पुलिस स्टेशन वो बच्ची का मम्मी कंप्लेंट दिए तो हम केस रजिस्टर करें। हमारा रहीम बाजार पुलिस इमीडिएट ये अक्यूज्ड मोहम्मद वसीम को अरेस्ट करके फिर केस भी 354 और वो माइनर गर्ल है ना, इसीलिए वो प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रन फ्रॉम सेक्सुअल ऑफेंसेस पोक्सो एक्ट केस में इनको अरेस्ट करें। इनको अभी हम रिमांड के लिए कोर्ट में प्रोड्यूस करने भेज रहे हैं। सर ये है ना, रिलेटिव्स है ना, बात करने को। हाँ हाँ हाँ, वो टाइम एट अबाउट 11:30 PM। 11:30 PM। विक्टिम का पेरेंट्स, इनका फादर, ये बच्ची का फादर, विक्टिम का फादर बावर्ची है। उन्होंने काम को गए। वो मम्मी है, वो मम्मी दूसरे रूम पे है। इन्होंने आके बच्चे को ऐसा हमला करने की कोशिश करे।